तकरीबन आज मैं सहजन का रेसिपी लाई हूँ सहजन का आप दाल बना सकते हैं सूप बना सकते हैं और इसका सांभर भी बना सकते हैं वैसे आज मैं सहजन का सब्जी बनाने वाली हूँ और मात्र इसमें मैं एक चम्मच कुछ सीक्रेट चीज डालूंगी जो कि आपने पहले कभी भी सहजन में नहीं डाला होगा आप कभी इस तरीके से सहजन बनाए ही नहीं होंगे जो कि आपके सब्जी का चार गुना स्वाद बढ़ा देगा उसके लिए हमें सबसे पहले लेना है सहजन सहजन का छिलका मैंने उतार दिया है तेल को गर्म करेंगे और सरसों तेल में इसे बनाते हैं तो ज़्यादा अच्छा लगता है टेस्ट तो सहजन को मैंने डाल दिया है जब तेल अच्छी तरीके से गर्म हो जाए तो सहजन डाल देंगे थोड़ा सा नमक डाल देंगे हल्दी पाउडर डाल देंगे काफ़ी बढ़िया से इसे फ्राई करके निकाल लेंगे एक बात का ध्यान रखिएगा दोस्तों सहजन को हमेशा फ़्राई करके ही सब्जी बनाइएगा फ्राई करने से क्या होता है कि इसका जो हल्का सा जो करवापन होता है ना सहजन का वो निकल जाता है तो काफ़ी ज़रूरी से इसे अच्छे तरीके से फ्राई कर लीजिएगा और देखिए हमारा सहजन काफ़ी बढ़िया से फ्राई हो गया है अब इसे निकाल लेती हूँ हमारा सहजन काफ़ी बढ़िया से फ्राई हो चुका है तो सहजन के साथ अगर आलू डालकर इसमें सब्ज़ी बनाते हैं तो बहुत ही अच्छा लगता है तो चलिए अब आलू को भी फ्राई कर लेते हैं तो यहाँ पे सरसों तेल को काफ़ी बढ़िया से गर्म कर दिया है आलू का छोटा छोटा सा टुकड़ा मैंने कर दिया है और इसे भी काफ़ी बढ़िया से फ्राई कर लेंगे आलू भी काफ़ी बढ़िया से फ्राई हो गया है तो इसे भी निकाल लेना है तो चलिए अब इसका मसाले का तैयारी करते हैं सबसे पहले मैंने एक कटोरी में एक चम्मच सरसों दाना लिया है काला वाला और एक चम्मच पोस्ता दाना लिया है मैंने ये वही चीज़ है जो सिर्फ एक चम्मच अगर आप सहजन में डालते हैं ना तो आपके सहजन का स्वाद बढ़ा देगा चार गुना ये जो पोपी सीड है यानी कि जो पोस्ता दाना है इसे मैंने फ्राई नहीं किया है यानी कि रोस्ट नहीं किया है बिल्कुल इसे भूनना नहीं है कच्चा ही ले लेना है कई लोग इसे पानी में फुला कर यूज करते हैं पोस्ता दाना को मैंने बस ऐसे ही ले लिया है यहाँ पे मैंने आधा चम्मच हल्दी पाउडर दो चम्मच धनिया पाउडर आधा चम्मच देगी मिर्च पाउडर दो तेज पत्र दो लाल मिर्च थोड़ा सा जीरा और थोड़ा सा काली मिर्च और अपने सब्जी के अनुसार मैंने सात से आठ लहसुन डाल दिया है पानी डालकर बारिक पेस्ट मैंने इसका तैयार कर लिया है फिर से अब चलिए सहजन के साथ मसाले का तैयारी करते हैं तो सबसे पहले सरसों तेल को काफ़ी बढ़िया से गर्म होने देंगे इसमें मैंने डाला है पंचफोरन जिसमें कि अजवाइन मंगरेला जीरा सौंफ मेथी और थोड़ा सा सरसों दाना होता है सारा एक एक चुटकी ही डालेंगे एक एक पिंच और जब अच्छी तरीके से आपका जो पंचफोरन है तरक जाए तब इसमें मसाला का पेस्ट डाल देंगे और इस तरीके से जब दानेदार हो जाए भून कर मसाला तब यहाँ पे टमाटर डाल देंगे तो मैंने यहाँ पे दो टमाटर डाला है थोड़ा सा खट्टा खट्टा सा टेस्ट अच्छा लगता है सहजन में तो टमाटर को भी डालकर थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और मैं यहाँ पे हिमालयन नमक यूज करती हूँ और इसे भी काफ़ी बढ़िया से फ्राई कर लेंगे आप जो नमक खाते हैं वही नमक डाल सकते हैं और देखिए टमाटर जो है हमारा गल चुका है और तेल जो है वो छोड़ना स्टार्ट हो चुका है काफ़ी बढ़िया से मसाले को फ्राई कर लेना है भून लेना है जब तक आप अच्छे तरीके से मसाले को नहीं भूनेंगे ना आपके सब्जी में स्वाद नहीं आ पाएगा अच्छे से तरीके से जब भून जाए मसाला तो यहाँ पे सहजन और आलू डाल देंगे थोड़ा सा फ्राई करेंगे और अपने मात्रा के अनुसार पानी डालेंगे पानी डालने के बाद काफ़ी बढ़िया से इसे पका लीजिएगा वैसे हल्का सा ये पानी वाला बनकर तैयार होता है सहजन तो ज़्यादा अच्छा रहता है उसे चावल के साथ रोटी के साथ खाने में अच्छा लगता है तो सब्जी तो हमारा काफ़ी बढ़िया से बन गया है देखने में भी खूबसूरत और खाने में भी बहुत ही टेस्टी तो अगर आपने कभी सहजन में पोस्ता दाना डालकर नहीं बनाया है ना तो एक बार ज़रूर ट्राई करें आपको बहुत ज़्यादा अच्छा लगने वाला है रेसिपी पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें थैंक यू सो मच